गुड मॉर्निंग एवरीवन। टुडे वी विल डिस्कस अबाउट एपलेट। वी फर्स्ट अंडरस्टैंड द कंसेप्ट बिहाइंड एपलेट। आई विल मेड अवेलेबल दिस पीडीएफ्स ऑन योर गूगल क्लासरूम, राइट? एंड वी विल स्टार्ट द कंसेप्ट ऑफ एपलेट। फ्यू डेज बैक वी हैव डिस्कस अबाउट एपलेट शॉर्टली, right? So now we will discuss the concept of applet in detail. So first of all, we will discuss what is the fundamentals of Java applet. So these are our learning objectives, that is concept of applet, usage of applet, and Java applet versus any other Java application. We are creating a Java application, right? So till now we have created number of Java applications, that is Java programs only. So we compare these Java programs with respect to Java applet. So first of all, we will start with the concept of an applet. What do you mean by applet? So applet is a special kind of Java program which can be run in a Java enabled browser. So you can run that particular applet on a browser, web browser. It can be the Internet Explorer, or it can be Google Chrome, or it can be a Firefox, or any other browser is there, but it should be a Java enabled browser. It means that the Java extension or Java feature is available with that browser. If it is not available, then you can download it and make it available. So it is very easy. So currently we are having a browser, so latest versions of browser, they are Java enabled browsers only. So you don't face any difficulty. Previously, there are browsers which does not have a support with Java extension. So nowadays, we are having browsers from web browsers from different organization or different softwares, but all they are the compatible with the Java program. So you don't worry about this particular thing. Important thing is that you are getting the output in a browser. That is the main advantage of applet, and you are getting an output which is a graphical user interface. Okay, so if you want to draw some rectangle, if you want to draw some triangle or circle or something, okay, such shapes, mathematical objects, you can draw it, which is not possible by using a normal Java application. By using a normal Java application, you can code it. You can write a source code and you can have some logical implementation. You can have a constructors, you can have a memory allocation, all these things. Okay, but in case of applet, what is the advantage? We are having the concept of a constructor or memory allocation. All these things are there, but basically the applets are used to represent a graphical objects. That is the advantage of a Java applet. Applet is typically embedded inside a web page, that is HTML documents, and runs in the browser. So instead of a console, on a black window, you are getting output in case of normal Java application. Now you are getting output in a web browser. आप इसके पहले जो भी आउटपुट लेते थे वो कहाँ पर आता था? कंसोल पे आता था. आपको अब आउटपुट कहाँ मिलेगा? ब्राउजर पे मिलेगा. फायदा क्या है? एक बार आपको फायदा ये है कि एक बार आपको ब्राउजर पे आउटपुट मिलने लगा तो बाद में आप उसे इंटरनेट कनेक्टिविटी दे सकते हो, ठीक है? इसका मतलब ये है कि आप सोर्स कोड बनाओगे, आप एग्जीक्यूट करोगे, ठीक है? जो भी आउटपुट ब्राउजर पे दिखाई देगा वही आउटपुट आप दूसरे मशीन पर भी ले सकते हो बाय यूजिंग आईपी एड्रेस. यू कैन कनेक्ट दोज मशीन्स, ठीक है? तो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर या सेंट्रलाइज आर्किटेक्चर जहाँ पर इंटरनेट कनेक्टिविटी का इस्तेमाल करके सोर्स कोड बनाने वाला कोई डेवलपर अलग है, लेकिन एप्लीकेशन यूज करने वाले बाकी सारे कस्टमर्स है, क्लाइंट्स है, ठीक है? तो बहुत सारे चीज़ें सब आप इंटरनेट पर ही चलती है. एग्जाम्पल के लिए कोई भी एक बैंक का आप सॉफ्टवेयर लोगे तो वहाँ पर बहुत अच्छा लुक एंड फील बनाया हुआ होता है. किसने बनाया है? उस बैंक की जो भी सॉफ्टवेयर कंपनी है उन्होंने बनाया है. लेकिन यूजर कौन है? हम है, कस्टमर्स है, और थाउजेंड्स ऑफ लैक्स ऑफ कस्टमर्स है. हम सारे उस बैंक के साथ कनेक्ट हो सकते हैं बाय यूजिंग दैट आईपी एड्रेस. तो ये फायदा क्या हो रहा है कि ब्राउजर पे आउटपुट मिलने के कारण अब कोई भी आदमी उसे एक्सेस कर पाएगा बाय यूजिंग इंटरनेट कनेक्शन, ठीक है? सो एप्लेट्स आर स्मॉल जावा एप्लीकेशन दैट कैन बी एक्सेस ऑन एन इंटरनेट, वही कहा है यहाँ पर. तो ये शुरुआत थी इंटरनेट पे जो भी एप्लीकेशन बनने लगे और इंटरनेट पर जो भी क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर बनाने लगे उसकी ये शुरुआत थी. ये फुल फ्लेज सिस्टम नहीं था लेकिन ये स्टार्टिंग पॉइंट था. करीबन 1999 के आसपास, 2000 के थोड़े पहले आया था ये एप्लेट के वाला कंसेप्ट.
अभी के ज़माने में एप्लेट बहुत रेयरली यूज़ होता है क्योंकि उसके एडवांस कंसेप्ट आए हैं। एग्जाम्पल के लिए सर्वलेट आया है, सब जेएसपीज आए हैं एंड सो ऑन, हाइबरनेट, स्ट्रट्स, स्प्रिंग, देर आर नंबर ऑफ थिंग्स आर अवेलेबल इन केस ऑफ जावा। ठीक है, तो एडवांस जावा में ये सारी चीज़ें आप देखोगे तो, लेकिन हायर कंसेप्ट अवेलेबल है तो हम अब रेयरली एप्लेट को यूज़ करते हैं। लेकिन हायर कंसेप्ट समझने के लिए पहले तो हमें छोटे कंसेप्ट समझने पड़ेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट समझना पड़ेगा, तो ही हम हायर वाले कंसेप्ट की तरफ जाएंगे। इसलिए ये कोर जावा में इंक्लूड किया है। ठीक है, तो मुझे लगता है आपका एप्लेट का इंपॉर्टेंस अब समझ में आया है। हम आउटपुट ले सकते हैं कहाँ पर, ब्राउजर पे दिखा सकते हैं, और ब्राउजर के पर दिखाने के कारण हम इंटरनेट कनेक्शन देके वही आउटपुट दूसरे मशीन पर भी बाद में भेज सकते हैं और दिखा सकते हैं। तो दैट इज द बिगेस्ट एडवांटेज ऑफ एप्लेट। एप्लेट कैन प्रोड्यूस ग्राफिकल यूजर इंटरफेस विच इज नॉट पॉसिबल इन केस ऑफ नॉर्मल जावा एप्लीकेशन। ठीक है, ये सारी चीजें हमने देखी। तो सेम इज देयर, ये क्लाइंट मशीन है। ठीक है, आपने सर्वर पे कोई एप्लीकेशन बनाया है, उसे एग्जीक्यूट किया है बाय यूजिंग एचटीएमएल। ओके, जो भी एप्लीकेशन बनाया उस एप्लीकेशन को आपने क्लाइंट मशीन के ऊपर डाउनलोड किया, तो वही एप्लीकेशन, मतलब जो आउटपुट सर्वर पे दिखाई देने वाला था वही आउटपुट आपको क्लाइंट पे भी दिखाई देता है, इस मशीन पे भी दिखाई देता है। और भी यदि नंबर ऑफ मशीन्स रहेंगे, यहाँ एक मशीन है, यहाँ एक मशीन है, यहाँ एक मशीन है, तो ये सारे मशीन के ऊपर ही आउटपुट दिख सकता है, बिकॉज ऑल मशीन्स आर कनेक्टेड विद द सर्वर बाय यूजिंग अ इंटरनेट कनेक्टिविटी। दिस इज अ वेरी स्टार्टिंग पॉइंट, बहुत ही ये बेसिक है, इसमें बहुत एडवांस वर्जन्स आए हैं बाद में, बट दिस इज वेरी वेरी बिल्डिंग ब्लॉक, ओके, फाउंडेशन पॉइंट। ठीक है, सो दिस इज इंटरफेस ऑफ एप्लेट। एप्लेट का आउटपुट कैसे दिखाई देता है, एप्लेट का आउटपुट आप ब्राउजर में देख सकते हो, या उसके साथ एक एप्लेट व्यूअर भी आता है उसमें भी देख सकते हैं। ठीक है, तो एप्लेट व्यूअर में देखना है तो एप्लेट व्यूअर का आउटपुट आप दूसरे मशीन के ऊपर भेज नहीं सकते। मतलब आप यदि एप्लेट व्यूअर यूज कर रहे हो सर्वर पे ऊपर, आपने एप्लीकेशन बनाया एप्लेट का, दावा कोडिंग की नोटपैड में की या कोई आईडीई में की एक लिप से, ठीक है, जो भी आउटपुट मिला वो यदि आपने सर्वर मशीन पर देखा, उस आउटपुट को आप भेज नहीं सकते इफ यू आर यूजिंग एप्लेट व्यूअर। तो केवल अपने मशीन के लिए बनाना है, टेस्टिंग पर्पस के लिए, तो हम एप्लेट व्यूअर पे देखेंगे। लेकिन आपको यदि किसी को भेजना है, क्लाइंट मशीन को दिखाना है, तो हम ब्राउजर में दिखाएंगे। ठीक है, तो एप्लेट व्यूअर का आउटपुट आप भेज नहीं सकते। सो जनरली हम क्या करते हैं, टेस्टिंग पर्पस के लिए एज अ प्रोग्रामर हम एप्लेट व्यूअर में ही देखते हैं। और जब लाइव करना होता है, हमारा पूरा प्रोजेक्ट बन जाता है, जब जो कस्टमर के पास भेजना होता है, उस समय हम ब्राउजर पे उसे देख लेते हैं और बाद में भेज देते हैं। लेकिन मीनवाइल जब तक हमारा एग्जीक्यूशन, हमारा बिल्डिंग चलते रहता है, मतलब हम बनाने का प्रक्रिया चलती रहती है, डेवलपिंग फेज में रहते हैं, तब हम क्या करते हैं, एप्लेट व्यूअर में देखते हैं। आप कहीं पर भी देखो, एप्लेट व्यूअर में देखो या ब्राउजर में देखो, आपका आउटपुट तो सेम दिखाई देगा। तो दिस इज द वे बाय विच आउटपुट विल बी शोन। ठीक है, तो ये टाइटल बार है, जैसे हमारा नॉर्मल कोई भी वर्ड डॉक्यूमेंट रहता है, या कोई भी एक लेट अस सब एक्सेल डॉक्यूमेंट है, उसमें भी इस तरह की चीज़ें होती है, जिन्होंने MS CIT किया है उसमें सब सब पता है, टाइटल बार, मेनू बार, ओके, सेम थिंग। ओके, सो दिस इज अ टाइटल बार, ये डिस्प्ले एरिया है जहाँ पर आप आउटपुट मिलेगा। सर्कल बनाओगे तो यहाँ पर सर्कल दिखाई देगा, ओके, कैसे बनाना है वो बाद में देखेंगे, लेकिन ये डिस्प्ले एरिया में सारी चीज़ें दिखाई देगी। कुछ यहाँ पर उन्होंने क्या किया है, हेलो वर्ल्ड मैसेज प्रिंट किया, तो मैसेज दिखाई देगा। ठीक है, ये पूरी विंडो को हम एप्लेट विंडो बोलते हैं, और ये नेम ऑफ विंडो है, कौन सा, ये यहाँ पर आप अलग अलग नेम दे सकते हो, एप्लेट वन, एप्लेट प्रोग्रामिंग, एप्लेट टेस्टिंग, कुछ भी नेम दे सकते हो, दे सकते हो। सो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है, टाइटल बार, नेम ऑफ अ विंडो एंड डिस्प्ले एरिया, सो दीज थ्री थिंग्स आर इम्पोर्टेंट। एंड बाई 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 टेकिंग ऑल दीज थिंग्स इन टू कंसिडरेशन, दैट इज टाइटल बार, नेम ऑफ विंडो एंड डिस्प्ले एरिया, एप्लेट विंडो इज क्रिएटेड। ये तीनों चीजों का कॉम्बिनेशन मतलब एप्लेट विंडो है, याद रखो। ठीक है, तो बेनिफिट्स क्या है एप्लेट के, ठीक है, तो हमने इसके पहले ही डिस्कस किया है बेनिफिट्स को। ठीक है, फिर भी आप एक बार देख लो इस बेनिफिट्स को। जावा लैंग्वेज इज वेरी कन्वीनियंट फॉर ग्राफिकल प्रोग्रामिंग, जावा लैंग्वेज से ग्राफिकल प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, इंटरेक्टिव एप्लीकेशन बना सकते हैं। इंटरेक्टिव मतलब क्या है, रिस्पॉन्स देगी एप्लीकेशन रियल वर्ल्ड के हिसाब से। ठीक है, नेटवर्क प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, मतलब क्लाइंट सर्वर प्रोग्रामिंग वगैरह, ये एडवांस वर्जन है उसके,
मैंने बताया वैसे ही, सर्वर मशीन पे आपने कोडिंग किया है, आपके हजारों क्लाइंट है उस कोडिंग को यूज कर रहे हैं, मतलब एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं, सो नेटवर्क प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। सो दिस इज द एडवांटेज, दैट्स वाई वी आर यूजिंग एप्लेट। ठीक है, एप्लेट कैन बी यूज टू डेवलप वेब बेस्ड एप्लीकेशन, इट अलाउज डाउनलोड जावा प्रोग्राम्स ओवर द इंटरनेट, रन देमसेल्फ ऑन द ब्राउजर इटसेल्फ, मतलब आप डाउनलोड करो क्लाइंट मशीन के ऊपर और उसे रन कर दो। इट इज वेरी लेस रिस्पॉन्स टाइम, बहुत कम टाइम में आपका आउटपुट देता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देर आर सम रेस्ट्रिक्शन अप्लाइज व्हेन एप्लेट इज एग्जीक्यूटेड विच ऑटोमेटिकली इंश्योर द सिक्योरिटी नॉट टेम्पर्ड, और सिक्योरिटी भी मेंटेन करता है बिकॉज जावा की खुद की सिक्योरिटी एप्लेट को क्या करती है, सपोर्ट करती है। तो इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है जावा का और बेनिफिट्स क्या है, वेब बेस एप्लीकेशन को सपोर्ट करता है, आप डाउनलोड करोगे जावा प्रोग्राम को और जावा एप्लेट को क्लाइंट मशीन के ऊपर, तो आप क्लाइंट मशीन में भी उसे रन कर सकते हो, आउटपुट देख सकते हो। आपने नहीं बनाया है, क्लाइंट ने नहीं बनाया, बनाया सर्वर मशीन पर, लेकिन वहाँ से आपने डाउनलोड किया। ठीक है, इसकी वजह से रिस्पॉन्स टाइम बहुत कम रहता है एप्लीकेशन का, बहुत कम टाइम में आपको आउटपुट मिल जाता है, और रेस्ट्रिक्शंस है जावा के ऊपर, इनबिल्ट रेस्ट्रिक्शंस है कुछ, इसकी वजह से सिक्योरिटी भी मेंटेन होती है। सो दीज आर द की बेनिफिट्स ऑफ द एप्लेट। नेक्स्ट, व्हाट अबाउट द जावा एप्लेट टैग, टैग कैसे रहता है? तो ये एक टैग का एक एग्जाम्पल है, सैम्पल एग्जाम्पल है। जैसे हम कोडिंग करेंगे ना, उस समय हमें और अच्छी तरह से ये टैग समझ में आएंगे। ये टैग क्या करते हैं, टैग एप्लेट के बारे में बताते हैं। ओके, इट गिव द टैग्स आर गिविंग द इंफॉर्मेशन अबाउट द एप्लेट, सो दैट इज नथिंग बट अ मेटा डेटा। अब आप सोचोगे इंफॉर्मेशन की क्या जरूरत है, इंफॉर्मेशन की बहुत जरूरत है। याद रखो, आप जो भी एप्लेट बना रहे हो, लेट अस सपोज यू आर अ प्रोग्रामर, यू आर मेकिंग ए एप्लेट, यू आर डूइंग अ सोर्स कोड फॉर एप्लेट ऑन यूर मशीन, और बाद में आपने बोला मैंने जो एप्लेट बनाया है ये एप्लेट आप सब लोग यूज कर सकते हो बाय पेइंग मनी टू, कुछ पैसे आप ऑफर करोगे उसके लिए और आप लोगों को यूज करने के लिए दोगे। ओके, एक तरह की आपकी एक सॉफ्टवेयर कंपनी है छोटी सी, तो वहां पर आपने एप्लेट बनाया, आप क्या कर रहे हो, सब लोगों को अवेलेबल करके दे रहे हो। कैसे अवेलेबल करके दोगे, क्योंकि आपकी मशीन इंटरनेट पे, इंटरनेट से जुड़ी है, तो आपकी मशीन का आईपी एड्रेस सारी चीजें है वो आप दे सकते हो। ओके, उससे बाकी सारे लोग आपके आपसे कनेक्ट होके उस एप्लेट के कोड को यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब इम्पोर्टेंट क्या है, जब वो एप्लेट को डाउनलोड करेंगे, बाकी सारे आपके क्लाइंट्स एप्लेट को डाउनलोड करेंगे आपके मशीन से और बाद में उसे एग्जीक्यूट करेंगे, तो यदि उनके उनके हिसाब से आपके बहुत सारे क्लाइंट्स, हजारों क्लाइंट्स है, उनके हिसाब से उन्हें कुछ चेंजेस चाहिए उस एप्लेट में। ठीक है, तो उस चेंजेस करने के लिए उन्हें पता होना चाहिए एप्लेट का नाम क्या है, एप्लेट की विड्थ क्या है, हाइट क्या है, एप्लेट के बारे में कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन रहनी चाहिए ना। ओके, तो ही वो चेंज कर सकते हैं। ठीक है, या चेंज भी नहीं करना है, कुछ इनपुट पैरामीटर बदलने हैं, तो भी उसे एप्लेट की इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए हर एक क्लाइंट को। ओके, ये जो इन्फॉर्मेशन है वो मेटा डेटा के स्वरूप में दी जाती है। आपने बनाया एप्लेट आपको पता था, लेकिन आपने जो बनाया है एप्लेट जब क्लाइंट मशीन पे जाके रन होने वाला है, उस समय क्लाइंट को भी थोड़ी बहुत उसकी इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। ये एक चीज हो गई। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आपकी एक बहुत बड़ी टीम है, 5 या 6 लोग काम कर रहे हैं, और आप सारे लोग मिलके कुछ एप्लेट का प्रोग्रामिंग कर रहे हो 2-3 मशीन के ऊपर, ये सारी मशीन कनेक्टेड है आपकी, सर्वर मशीन से आपकी 3 मशीन के ऊपर आप कोडिंग कर रहे हो, और आप शिफ्ट में काम करते हो। ओके, 8 घंटे की शिफ्ट के लिए 3 लोग काम करते हैं, बाद में वो 3 लोग घर चले जाते हैं, बाकी 3 लोग आते हैं। तो जब दूसरा आदमी आपके मशीन के ऊपर काम करने वाला है, तो उसे पता होना चाहिए एग्जैक्टली कहाँ पर काम किया है, एप्लेट के बारे में कुछ ना कुछ आइडिया होनी चाहिए, उसने क्या काम किया है मेरे पहले वाले आदमी ने, उसके लिए भी मेटा डेटा की जरूरत होती है। ठीक है, तो एप्लेट के बारे में मेटा डेटा देने की क्या है, एक ट्रेडिशन है और देना पड़ता है। ठीक है, सो दैट मेटा डेटा इज नथिंग बट एप्लेट टैग। अब आप सोचोगे जावा एप्लीकेशन में क्यों नहीं था, नॉर्मल जावा एप्लीकेशन में, नॉर्मल जावा एप्लीकेशन में भी हम मेटा डेटा दे सकते हैं, हम कमेंट लिखते हैं, कोई भी एक प्रोग्राम बना रहे हैं फिबोनाची सीरीज के लिए, तो हम ऊपर कमेंट लिख के रख सकते हैं, फिबोनाची सीरीज जनरेट कर रहे हैं, कौन सी फिबोनाची सीरीज है, या फैक्टोरियल जनरेट कर रहे हैं तो कौन सा फैक्टोरियल जनरेट कर रहे हैं, और कुछ भी हो। ओके, या आप यदि कोई आर्मस्ट्रांग नंबर का प्रोग्राम कर रहे हो, तो उसके बारे में भी कमेंट दे सकते हो, एग्जाम्पल दे सकते हो कमेंट में, आर्मस्ट्रांग नंबर का क्या एग्जाम्पल है। सो इन दैट वे यू कैन गिव अ मेटा डेटा। ओके, और ये बेस्ट तरीका है कि मेटा डेटा देना चाहिए। और एक चीज है, मेटा डेटा की और एक जरूरत क्या है, केवल डेवलपर को भी मेटा डेटा चाहिए इसके लिए नहीं देते,
आपका जो भी एप्लीकेशन रन होगा एट द एंड ब्राउजर पे रन होगा, ठीक है। ब्राउजर ये एक्सटर्नल एंटिटी है, ये आपको समझना है। ब्राउजर ये आपकी इंटरनल एंटिटी नहीं है। अब इंटरनल एक्सटर्नल क्या है? आप जब नॉर्मल जावा एप्लीकेशन रन करते हो, कोई फैक्टोरियल के लिए प्रोग्राम बनाया, तो उसका आउटपुट आपको कंसोल पे आता है, आपके ब्लैक विंडो पे आता है। और ये कंसोल की जो विंडो है वो जेवीएम अवेलेबल करके देता है, हमारा जावा वर्चुअल मशीन। और जावा वर्चुअल मशीन ये कहाँ पर है? जेडीके के अंदर है, जो हमने इंस्टॉल किया है जावा डेवलपमेंट किट। ठीक, जेडीके इंस्टॉल करने के बाद ही हम जावा की प्रोग्रामिंग करते हैं। तो ये जो कंसोल विंडो है ना, ब्लैक विंडो है ना, वो जेडीके ने ही अवेलेबल करके दिया है आपकी मशीन के लिए। तो जेडीके को पता है उस कंसोल विंडो के बारे में, उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ क्या प्रॉब्लम हो रही है? आप प्रोग्राम और एपलेट का प्रोग्राम भी रन करोगे कंसोल के ऊपर, ब्लैक विंडो के ऊपर, लेकिन रन होने के बाद एपलेट एपलेट का जो आउटपुट होगा वो आइदर आपको एपलेट व्यूअर में मिलेगा या ब्राउजर में मिलेगा। एपलेट व्यूअर हो या ब्राउजर हो, ये दोनों एक्सटर्नल एंटिटीज है, बाहर वाली एंटिटी। ब्राउजर तो हमेशा बाहर की वाली एंटिटी है। जावा डेवलपमेंट किट जेडीके जो है वो अब ओरेकल की प्रॉपर्टी है, ओरेकल कॉर्पोरेशन की प्रॉपर्टी है। लेकिन इंटरनेट एक्सप्लोरर ये उनकी को प्रॉपर्टी नहीं है, वो माइक्रोसॉफ्ट की प्रॉपर्टी है। क्रोम यूज कर रहे हो तो गूगल की प्रॉपर्टी है, फायरफॉक्स यूज कर रहे हो तो मोजिला की प्रॉपर्टी है। तो ये अलग अलग ब्राउजर से अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के हैं, तो उन्हें पता नहीं है आप क्या प्रोग्रामिंग कर रहे हो, कौन सा एपलेट बना रहे हो। तो जब आप चाहते हो कि मेरा आउटपुट गूगल क्रोम पे आना चाहिए या मेरा आउटपुट इंटरनेट एक्सप्लोरर पर दिखाई देना चाहिए, तो आपको माइक्रोसॉफ्ट को बताना पड़ेगा कौन सा आउटपुट, कौन सा एपलेट, उसका कोड क्या है, उसका नाम क्या है, उसकी विड्थ हाइट क्या है। ओके, यू हैव टू से इट, यू हैव टू स्पेसिफाई इट। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्या है कि एपलेट के लिए टैग की क्या जरूरत होती है, क्योंकि एपलेट का आउटपुट एट द एंड ब्राउजर में दिखाना होता है। एपलेट व्यूअर पर हम देखते हैं वो टेस्टिंग पर्पज के लिए, लेकिन जब क्लाइंट को अवेलेबल करना है तो ब्राउजर पे ही दिखाना है। ब्राउजर पर दिखाने के लिए ब्राउजर को बताना पड़ता है एपलेट के बारे में, या एपलेट की इंफॉर्मेशन बतानी पड़ती है। दैट इज कॉल्ड एज अ मेटा डेटा ऑफ द एपलेट। दैट्स वाई वी आर यूजिंग अ एपलेट। दिस इज द, ये जो है ना, ये तीसरा जो मैंने बताया है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। पहले दो चीजों के लिए यदि नहीं भी एपलेट टैग लिखा तो भी चलेगा, लेकिन जो लास्ट वाला पार्ट है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एपलेट का अब आउटपुट हमें ब्राउजर पे दिखाई देना है, हमें कंसोल पे नहीं दिखाई देना। और ब्राउजर ओरेकल की प्रॉपर्टी नहीं है, जेडीके की प्रॉपर्टी नहीं है, वो एक्सटर्नल एंटिटी है ब्राउजर। ठीक है, तो ब्राउजर पे आउटपुट दिखाना है तो आपको ये करना ही पड़ेगा। ठीक है, सो दीज आर द की पॉइंट्स इनसाइड द एपलेट। सो इन द नेक्स्ट सेशन व्हाट वी विल डू, वी विल डिस्कस मोर अबाउट एपलेट टैग पैरामीटर्स एंड एपलेट लाइफ साइकिल। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस सेशन।